हेलो दोस्तों, गरम गरम समोसे घर पर खाने को मिल जाए तो क्या कहना। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी समोसे बनाने की रेसिपी। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। जिसके लिए यहाँ पे हमने एक परात ली है। अब इसमें हम 1 कटोरी मैदा लेंगे। ये वज़न में लगभग 200 ग्राम के आसपास है। अब हम इसमें 1/4 चम्मच अजवाइन डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसमें 2 चम्मच देसी घी डालेंगे और 2 चम्मच हम इसमें रिफ़ाइंड डालेंगे। अगर आपको समोसे खस्ता पसंद हैं तो आप 4 चम्मच देसी घी डाल लीजिएगा। अगर आपको क्रिस्पी पसंद है तो आप 4 चम्मच रिफ़ाइंड डाल लीजिएगा। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी को आटे मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसका टाइट डो तैयार करना है। दोस्तों, इसका समोसे का हमें डो बिल्कुल टाइट रखना है। अगर डो हमारा टाइट नहीं हुआ तो हमारे समोसे खस्ता नहीं बनेंगे। ये देखिए, इस तरह का डो हमें तैयार करना है। अब इस डो को हम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे ढक के। तो चलिए दोस्तों, जब तक हमारा आटा सेट होता है हम समोसे की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। जिसके लिए हमने ये 500 ग्राम आलू लिए हैं। अब इन्हें हम मैश कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, हमने सभी आलूओं को मैश कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई रखेंगे गैस पे। अब इसमें हम 1 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और 1 इंच का हमने अदरक लिया है, इसे हमने क्रश कर लिया, ये डाल देंगे। और 4 से 5 हमने हरी मिर्ची ली हैं चॉप करके, इसे डाल देंगे। अब इन दोनों चीज़ों को 1 मिनट तक हम भून लेंगे। ये हमारी 1 मिनट भुन चुकी हैं। अब इसमें 1 चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें आधा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। अब इसे हम 1 मिनट तक मसाले को भूनेंगे। ये हमारा मसाला भून चुका है। अब इसमें हम थोड़ी सी हमने ये मटर ली हैं, ये ऐड कर देंगे इसमें। इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे। ये हमारी मटर भुन चुकी है। अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। अब हम ये जो हमने मैश करके आलू तैयार किए थे वो डाल देंगे। अब इन्हें हम मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो हमारे मसाले हैं आलू में अच्छी तरह से लग जाएं। अब इसे हम 2-3 मिनट तक इसी तरह से भून लेंगे। अब ये हमने थोड़ा सा पनीर लिया है, वो डाल लेंगे इसमें। अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारी फिलिंग कितनी बढ़िया सी बनकर तैयार हुई है। अब ये हमारी फिलिंग तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे निकाल के हम ठंडा करने के लिए इसे रख देंगे। तो चलिए दोस्तों, जब तक हमारी फिलिंग ठंडी हो रही है हम अपने डो को देख लेते हैं। ये देखिए, हमारा डो तैयार है। अब हम इसके पेड़े तोड़ लेंगे। इसके हम पेड़े तोड़ लेंगे। आपको जिस हिसाब से समोसे बनाने हैं आप उस हिसाब से इसके पेड़े बना लीजिएगा, छोटे बड़े जैसे भी आपको समोसे बनाने हैं। ये हमने सारी पेड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे बेलेंगे। ये देखिए, इस तरह से बेलना है हमें इसे। थोड़े से लंबे आकार में इसे हमें बेलना है क्योंकि हमें समोसे पैक करने में आसानी होगी। इस तरह से हमें बेल के तैयार करना है इसे। अब हम इसे बीच में से काट देंगे। अब हम इस रोटी के चारों तरफ पानी लगा लेंगे। अब हम दोनों तरफ जहाँ से हमने काटा था उन कोनों को हम एक जगह मिला देंगे। अब इसमें हम फिलिंग भरेंगे। फिलिंग हमें दोस्तों ज़्यादा भी नहीं भरनी है और कम भी नहीं भरनी है। ये देखिए, इस तरह से फिलिंग भर के इसे हमें हाथों की दोनों उंगलियों से इसे इस तरह से दबाना है और इसे अच्छे से दबाना है। अगर इसे आप अच्छे से नहीं दबाएंगे तो ये तेल में जाके
खुल जाएगा और आपका तेल भी ख़राब हो जाएगा और समोसा भी ख़राब हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम सारे समोसों को भरकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत आसान है दोस्तों इसे बनाना। आप आसानी से बना सकते हैं समोसे। ये देखिए इस तरह से इसे हमें बंद करना है। बहुत आसानी से हो जाता है ये। ये देखिए कितना बढ़िया समोसा हमारा पैक हुआ है। इसी तरह से हम सभी समोसों को बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारे सारे समोसे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितना बढ़िया समोसा भरा है हमारा। ये हमने 2 समोसे दोस्तों बड़े साइज़ के बनाए हैं। आप अपने हिसाब से बना लीजिएगा, जैसे भी आपको पसंद हैं, छोटे बड़े। तो चलिए अब समोसे फ्राई करते हैं। हमने कढ़ाई रखी है गैस पे। अब हम इसमें तेल डालेंगे। तेल हमारा दोस्तों ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, मीडियम तेल होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा तेल गर्म कर देंगे तो हमारे समोसे जल जाएंगे, वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। अब इसके हमें समोसे के नीचे हमें करछी को लगा लेना है ताकि हमारे समोसे नीचे चिपके नहीं, इस तरह से। अब इसे 2 मिनट तक हमें ऐसे ही पकाना है। अब इसे हम 3-4 मिनट पकाने के बाद इसे हम पलट देंगे। इसे पकने में दोस्तों 7 से 8 मिनट लगती है। अगर आप इसे तेज़ गैस पे पकाएंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से क्रिस्पी नहीं बनेंगे, इसलिए इसे मीडियम फ्लेम पर ही आपको पकाना है। ये देखिए हमारे समोसे अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। हेलो दोस्तों, ये हमने सभी समोसों को बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलिए हम समोसे की प्लेट तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारे समोसे कितने बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं। ये हमने यहाँ पे लाल चटनी के साथ रखे हैं। अगर आपके पास हरी चटनी है तो आप हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, लाल चटनी के साथ खा सकते हैं, या फिर चाय के साथ खा सकते हैं। जैसे भी आपको पसंद हो वैसे आप इन्हें खा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारे समोसे कितने क्रिस्पी बने हैं। आप अपनी फैमिली के लिए ये समोसे ज़रूर बनाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।